मेरे रूम में न्यू हैवेल्स की एआई लोड एसी लगी थी जिसमें पानी की प्रॉब्लम आ रही थी, तो सर्विस के लिए मैंने बुलाया था, तो उसका तार एक बाहर रह गया जिसकी वजह से बहुत ज्यादा नॉइस कर रहा है। आप एक बार खुद सुनो। हैवेल्स से मिस्त्री आते और इसका स्विच खोल के इसको चेक करने लगते, क्योंकि लाइट आने तो इन्वर्टर पे चेक करना पड़ेगा। भाई इन्वर्टर के बोर्ड में उसको स्विच को लगा देता है और रिमोट से इसको ऑन करता है एसी को चेक करने के लिए। एसी अब तो नॉइस नहीं कर रही है, चेक करते हैं अच्छे से। वो जो तार था उन्होंने एसी के अंदर फिट कर दिया। वो बोलते हैं चेक कर लो, मैंने बोला ठीक है।